आप देख रहे हो एमएसएन एक्सप्रेस शो। टुडेज टॉपिक इज सेटिंग्स फॉर द वेंटिलेटर्स। चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए एमएसएन एक्सप्रेस शो। वेंटिलेटर सेटिंग्स। इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट वेंटिलेटर सेटिंग्स दैट रेगुलेट्स रेट, डेप्थ एंड अदर कैरेक्टरिस्टिक्स, या फिर हम बोल सकते हैं पैरामीटर्स, विच इंक्लूड्स रेस्पिरेटरी रेट, टाइडल वॉल्यूम्स, फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड O2, या हम कह सकते हैं O2 कंसंट्रेशन, पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर, प्रेशर सपोर्ट्स, इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन रेशियो एंड हाई प्रेशर लिमिट्स। और ये जो वेंटिलेटर की सेटिंग्स हैं, ये सेटिंग मेनली किस पे बेस होती हैं? पेशेंट की कंडीशन या पेशेंट स्टेटस। उसमें सबसे इम्पोर्टेंट है आर्टीरियल ब्लड गैसेस एनालिसिस, ABG एनालिसिस, पेशेंट की बॉडी वेट और पेशेंट का लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस। इसके साथ साथ जो पेशेंट की इंटरकोस्टल मसल्स हैं उनमें कितनी स्ट्रेंथ है कि वो रेस्पिरेशन के लिए कितना एलिजिबल है, या फिर पेशेंट का जो वेंटिलेशन है वो जो बाहर से सपोर्ट हम दे रहे हैं उसके साथ कितना सिंक्रोनाइज हो रहा है। तो वो उसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट है कि ये सेटिंग्स को इतना फाइन ट्यून किया जाता है कि पेशेंट के वेंटिलेशन के साथ मैचअप किया जा सके। जो वेंटिलेटर की ट्यूनिंग है वो इतनी फाइन होनी चाहिए जिससे जो पेशेंट का वेंटिलेटरी पैटर्न है वो प्रॉपर मैचअप कर सके। कहने का मतलब बाहर से जो हम पॉजिटिव वेंटिलेशन दे रहे हैं पेशेंट को, वो पेशेंट के वेंटिलेटरी पैटर्न के साथ प्रॉपर सिंक्रोनाइज होना चाहिए और उसके अकॉर्डिंग प्रॉपर मैचअप होना चाहिए, जिससे पेशेंट को प्रॉपर वेंटिलेशन मिल सके। इसके बाद में है जो वेंटिलेटर की सेटिंग्स हैं वो टाइम टू टाइम इवेलुएट की जाती हैं और उसके अकॉर्डिंग एडजस्ट की जाती हैं जब तक कि पेशेंट को ऑप्टिमल वेंटिलेशन नहीं मिल जाता। और इसमें सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि जो वेंटिलेटर के अलार्म्स हैं वो अलार्म्स आर ऑन एट ऑल द टाइम्स। ये जो अलार्म का अलर्टनेस है वो क्यों है? क्योंकि जो पोटेंशियल जो डेंजर सिचुएशंस है, जैसे सबसे इम्पोर्टेंट है मैकेनिकल माल फंक्शन हो सकता है, दूसरा उसके साथ एपनिया वाली कंडीशन हो सकती है, या फिर पेशेंट एसिंक्रोनी, कहना मतलब जो बाहर से वेंटिलेशन दे रहे हैं वो पेशेंट के वेंटिलेशन पैटर्न के साथ सिंक्रोनाइज नहीं कर रहा है। तो इन सिचुएशन के लिए जो अलार्म्स हैं वो ऑल द टाइम्स ऑन रहने चाहिए, जिससे पेशेंट की एक्चुअल कंडीशन या फिर पेशेंट के जो प्रॉपर वेंटिलेटरी पैटर्न है उसका पता लग सके और उसमें फ्रिक्वेंटली चेंजेस हम कर सकें। नेक्स्ट है अलार्म से रिलेटेड। ऑन मैनी वेंटिलेटर्स अलार्म्स कैन बी टेम्परली सस्पेंडेड और साइलेंस्ड फॉर अप टू 2 मिनट्स। किसके लिए? सबसे पहले है उसमें सक्शनिंग के लिए और टेस्टिंग के लिए। कहना मतलब ये जो अलार्म्स है 2 मिनट्स के लिए सस्पेंडेड हो जाते हैं। इस टाइम पीरियड के बाद में ये जो अलार्म सिस्टम है वो सारा अगेन फंक्शनली हो जाता है, जिससे कि पेशेंट को कोई कंप्लेन ना हो। और अलार्म से ये जो डेंजर सिचुएशन अभी जो हमने देखी उनका आइडिया लगाया जा सकता है। जैसे अगेन हम डिस्कस कर लेते हैं, जैसे एपनिया वाली कंडीशन है और उसके साथ साथ मैकेनिकल माल फंक्शन हो सकता है और उसके साथ एसिंक्रोनी वाली कंडीशन, जिससे हम पता लगा सकते हैं कि पेशेंट का जो वेंटिलेटरी पैटर्न है वो बाहर से जो हम वेंटिलेशन दे रहे हैं उसके साथ मैचअप हो रहा है या नहीं हो रहा है। उसके बाद हम देखते हैं कि इसके पैरामीटर्स क्या क्या हैं, या फिर जो सेटिंग्स है मैकेनिकल वेंटिलेशन की उसमें क्या है। उसमें सबसे पहले है रेस्पिरेटरी रेट। फर्स्ट पैरामीटर है इसका रेस्पिरेटरी रेट। इसमें क्या है कि नंबर ऑफ ब्रीथ्स वेंटिलेटर डिलीवर्स टू पेशेंट पर मिनट। 1 मिनट में कितने ब्रीथ्स वेंटिलेटर पेशेंट को प्रोवाइड करवाता है। इसमें यूजुअल जो सेटिंग सेट की जाती है वो 6 to 20 ब्रीथ्स पर मिनट। इसके बाद नेक्स्ट है टाइडल वॉल्यूम। टाइडल वॉल्यूम मीन्स वॉल्यूम ऑफ गैस ड्यूरिंग ईच वेंटिलेटर ब्रीथ। पेशेंट को जो डिलीवर किया जाता है उसका जो वॉल्यूम है वो होता है 10 to 12 ml
पर केजी के अकॉर्डिंग ये इतना वॉल्यूम पेशेंट को देने के लिए सेट कर दिया जाता है। यदि कोई एक्यूट लंग इंजरी का कोई पेशेंट है तो उसके लिए होगा 62 ml पर केजी के हिसाब से टाइडल वॉल्यूम पेशेंट के लिए ट्यून कर दिया जाता है। उसके बाद में नेक्स्ट पैरामीटर है FiO2। इट मीन्स फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन, या फिर हम बोल सकते हैं इसको O2 कंसंट्रेशन, जो कि 21% से 100% के बीच में दी जाती है एज ए रूम एयर। और इसको एडजस्ट क्यों किया जाता है? टू मेंटेन पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन विच इज़ ग्रेटर देन 60 mm ऑफ Hg। और उसके साथ साथ जो SpO2 लेवल है वो भी 90% से ऊपर या ज़्यादा मेंटेन करने के लिए ये फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड O2 पेशेंट को दी जाती है। नेक्स्ट पैरामीटर है पीप, मीन्स पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर विच इज अप्लाइड एट एंड ऑफ एक्सपायरेशन ऑफ वेंटिलेटर ब्रीथ्स। इसकी जो यूजुअल सेटिंग है वो होती है 3 to 5 सेंटीमीटर S2O पे एज ए वाटर लेवल पे। अभी ये क्या है कि पीप क्या है? बेसिकली पॉजिटिव प्रेशर दैट विल रिमेन इन एयरवेज at end of expiration that is greater than atmosphere pressure that opposes passive empty of lungs। इसमें क्या है कि ये प्रेशर एंड ऑफ एक्सपायरेशन क्यों दिया जाता है? जिससे जो लंग्स हैं वो प्रॉपर एम्प्टी ना हो। इसके बाद नेक्स्ट जो पैरामीटर है वो है आई और ई। इट मीन्स इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन, आई ई रेशियो। कहने मतलब जो ड्यूरेशन ऑफ इंस्पायरेशन है वो ड्यूरेशन ऑफ एक्सपायरेशन में कितना क्या होना चाहिए, आई रेशियो। तो जो इसकी यूजुअल सेटिंग है वो मोस्टली 1:2 रेशियो पर सेट की जाती है या ट्यून की जा सकती है, जो और अदर पेशेंट्स में 1:1.5 पे भी देखने को मिलती है। सो आई रेशियो की जो नॉर्मल वैल्यू है या यूजुअल सेटिंग्स है वो 1:2 रेशियो पर डिसाइड की जाती है। नेक्स्ट जो पैरामीटर है वो है इंस्पायरेटरी फ्लो रेट और ये टाइम। कहने मतलब जो मैक्सिमम फ्लो ऑफ एयर है वो स्पीड विथ द टाइडल वॉल्यूम इज डिलीवर्ड। इसकी जो यूजुअल सेटिंग्स है वो है 40 to 80 लीटर पर मिनट, और इसमें जो टाइम है वो है 0.8 to 1.2 सेकेंड्स। और आजकल जो मॉडर्न वेंटिलेटर्स हैं वो 60 to 120 लीटर पर मिनट तक इंस्पायरेटरी फ्लो रेट की एज ए टाइडल वॉल्यूम को डिलीवर कर सकते हैं पर ब्रीथ। इसके साथ नेक्स्ट पैरामीटर है हमारा हाई प्रेशर लिमिट। नेक्स्ट पैरामीटर है हाई प्रेशर लिमिट, regulates maximal pressure of ventilator that can generate to deliver tidal volume। मैक्सिमल प्रेशर, इसमें क्या है कि जो प्रेशर है उसकी जो लिमिट है हायर लिमिट तक पहुंच जाती है। उसके बाद में जो वेंटिलेटर है जो ब्रीथ है उसको टर्मिनेट कर देता है और जो अनडिलीवर्ड टाइडल वॉल्यूम है उसको वापस एटमॉस्फेयर में भेज देता है। इसका जो नॉर्मल यूजुअल सेटिंग्स है वह 10 to 20 सेंटीमीटर एट वाटर लेवल। दीज आर द सेटिंग्स related to mechanical ventilator that are finely tuned and finely set to match up patient ventilator pattern with ventilator pattern। तो आज हमने ये सेटिंग्स देखे हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे मोड्स ऑफ वेंटिलेटर। थैंक यू ऑल।